दोस्तों, ये देखिए आपके लिए एक चीज़ लाए हैं। काफ़ी लोगों को पता होगा, काफ़ी को नहीं भी पता होगा। तो ये करेला है। करेला, हाँ जी, बिल्कुल करेला। इसको बाड़ी करेला, कई बाड़ करेला और कई जंगली करेला भी बोलते हैं। कई छोटा करेला से भी इसको जानते हैं। तो ये टेस्ट में वैसा ही होता है, करारा होता है। सेहत के लिए भी, शुगर पेशेंट्स के लिए भी अच्छा है। तो इसकी यूनिकनेस, इसको दिखाने के लिए ये वीडियो बनाई गई है कि यूनिक है, पर है करेला। तो दोस्तों, बाड़ी करेला कैसी लगी आपको वीडियो?